वो ताप सिंह उस सोमवती को ब्याह के लाया। सजनो, पूरे हार सिंगार के साथ वह सोमवती अपने महल के अंदर बैठी थी और काफी दिन भी जाते हैं वो सरदार ताप सिंह उसको छोड़ के वापिस फौज में चला गया। जब काफी दिन बीत गए, सामने का महीना था, सरदार ताप सिंह को छुट्टी मिली नहीं और वह सोमवती उसके मन के अंदर लाहौर उठती है, क्योंकि सखी सहेलियां झूलने के लिए जा रही थी। सामने का महीना हो, अर्चे कात्यक का नान हो, लुगाई इकट्ठी होकर गीत गांधी जा तो एक दूसरी लुगाई के मन मऊ मंग उठा करा कम भी ना कहा। मन में सोचने लगी, अख देख हाथ जड़ा, तेरा पति होता यहाँ तो तू भी झूल झूलने के लिए जाती। काफी दिन बीत जाते हैं, उस ताप सिंह के फोटो को लेकर हाथ में मन में कोसन लगी, अगर न पुता जिस टाइम बयान गया था पूरी बरात थी और आज तू एकला नहीं आता, देखे मेरे दिल पर के बीतते हैं। सजनों बताते हैं, जहां नहीं पहुंचा रवि उड़ पहुंच या कवि, कवि की कल्पना बहुत कसूती होया करे। उस सोमवती के उस भोले से फेस को देख कर कवि ने दो शायर लिख दिए, के बता दिया भला। ओ दुल्हन से जिसकी बारात लौट जाती है, फूल सबनम में डूब जाते हैं, जख्म मरहम में डूब जाते हैं, जब कोई आसरा नहीं मिलता तो हम तेरे गम में डूब लगी। ओ सामने बीत गया सारा, कदे झूल घली ना डाले मैं, तेरे फोटू गल्या थगड़े दासू तो भर गया था आड़े मैं, सामने बीत गया सारा। झूल गलीना डाले में और तेरे फोटू गल्या झगड़े जासू जो दर गया था आड़े में। सजनों कितने हार सिंगार होया करते आजकल के, तो इन बुढ़िया ने बिना बेरा ये मारी ताई कितने हार सिंगार करया करती। कवि की कल्पना बहुत बढ़िया, एक एक बोल सुनने लायक, क्या कहती पहली कली के अंदर क्या होता है। सजे ना घूंघट गाती हो,
के थाले में तेरे पोटू गला झगड़े दासू तो डर गया तारे में सामने बीत गया सारा तेरे पोटू गला झगड़े दासू तो डर गया तारे में सामने बीत गया सारा जिसका बालम फौज में हो जुकर मारे होलदार साहब से पुलिस में से ये भी ड्यूटी पा जा और होलदार नहीं करना एक ली हो तो उसका जी कुकर लागेगा। कह तो होलदारनी का जी एक बालक हो घर में जीव लाग सके है और कह फिर होलदार हो जीव लाग सके है ना तो भाई घर पंखा से पाइए चला होगा। वो क्या करना फौजी फौज में पड़ोसी मौज में फिर तो पड़ोसी मौज में हो जाकर उस सोमवती का भी दिल में एक इच्छा थी कि न पूता तू नहीं आंदा तो मेरा एक कम से कम लाल तो होना चाहिए। तीसरी कली में क्या दर्शाते हो सवंत दत्त